स्वागत है भाई एक नई वीडियो में। आई होप आप सभी ठीक होगे। तो भाई मैं भी बिल्कुल ठीक। तो भाई मैं था भर्ती नवरात्रों का टिक्का। तो आज अपना आखिरी बर्थ था, तो आज खुल गया बर्थ। तो आज चलते हैं भाई अपनी बाइक का काम कराने। बाइक में क्या क्या काम कराएंगे। अभी तो भाई जो पिछला टायर है सोच रहा हूँ नया लिया है, घिस रहा है, तो वो भी दिखाते हैं आपको। मेरे ख्याल से बाइक में पंचर भी होगा भाई। कल धुलवा दी थी बाइक सर्विस स्टेशन पे, तो धुलवा के ले आए थे बाइक को। तो आज चलते हैं और टायर ले आते हैं और देखते हैं भाई, बैटरी भी ले आते हैं उसका। अगर एक काम करवाएंगे तो फिर आराम आराम से सारे हो जाएंगे। तो सोच रहे पहला टायर ले आए। और आज संडे है वैसे, तो भाई दुकान एक बार पूछना पड़ेगा कॉल कर कर। उनका नंबर है मेरे पास, कॉल करके पूछ लेंगे उनसे दुकान खुल रही है या नहीं। तो फिर चलते हैं और टायर ले आएंगे अगर खुल रही होगी तो। और जो भाई काउल और वो लगवाते हैं, अभी तक जो एजेंसी में भाई अपना सामान तो है नहीं ओरिजिनल, बोल रहे हफ्ता 10 दिन और लगेंगे। तो तब तक जो वो होता है लोकल होता है वही लगवा लेंगे। तो अभी कॉल करके पूछता हूँ भाई, अगर वो होगा खुद रही होगी दुकान टायर वाली तो सोनीपत चलते हैं, फिर टायर ले आएंगे। अगर नहीं खुद रही होगी तो भाई फिर क्या करेंगे, फिर भी देखेंगे, कुछ तो करेंगे। कल ले आएंगे भाई फिर, और क्या करेंगे। तो चलते हैं अभी, देखते हैं। जैसे अभी फ़ोन करता हूँ फिर पूछता हूँ। ये है भाई, देखो दबा दे रहा है भाई 40 चिकन। ये बेराना कितना गंदगी लगी भाई। हाँ ये देखो भाई टायर मेरा है ना के चाह रहा है जी काट रहा हमारे फंस दे गई बाबा पर देगा डॉलर। लो भाई टंकी में बैठ के जाना पड़ेगा। रवियर भी बुल्ट पावा है। मैं टंकी में बैठ के धड़े बेचिए हाड़े बेचिए। चल लेंगे पहला मुरथड़वा भरवाऊंगा, फिर सोनीपत तक टायर टाइट चल डॉलर डॉलर। लो भाई हम मजे लेते उठ जाने लाग रही है। हैंडल दिखा है, टायर भी दिखाऊं फिर डाल दे रही है। पर कोई नहीं, पहुंच जाएंगे बस। चाहे पंचर लॉर भी राण लाग रहे हम मजे लेते जाओ इधर। बस भाई पंचर लगा लिया अपने गंदे शब्द बंद कर लिए। डरा क्यों है धक्का मारना पड़ेगा। तो भाई चाल पड़े मैं रन से लेक पे गए तो पर देख पे भाई कर रहे हैं। और ये ना आगे खड़ा खराब है, एक टेस्ट सबका टेस्ट करेंगे। सब करते टेस्ट ही सब गेट में तो जगह उड़ी थी। ओके ये देखिए चल हो जाएंगे खड़े आज तो प्यार गलवा लाऊंगे भाई। काल बैटरी लगा लाऊंगे मैं। रोज एक काम चाहिए, करने भी ना करेंगे, पैसा भी ना करेंगे, फिर वीडियो भी बनाएंगे रोज की। जब तक काम चल रहा है कंटेंट नवी करती हमारे पास चल रहा है भाई। इनकी एक्टिंग बाजी देखो, प्यार प्रेम ज्यादा है इनमें। आओ प्यार प्रेम रूपा भैया ये पैसा मैं को देंगे भाई। रूपाली बिरेकर भिंडी जाने दो, आने दो चलने दो। दवाई ले हुआ खा रहा होगा भाई। ये गए भाई ये हम चाल लेंगे आगे लेने देना दवाई। ये अच्छा लाइन थी भाई। लो भाई गंदमान सा जान लाग रहे हैं, पक्के घंटे है ये देखियो पूरे हवाबाजी करेंगे। हाँ पक्के घंटा भाई ये पूरी हवाबाजी में आगे देखियो तो आगे ये गंदमान।
भाई। ये अच्छा लग रहा है। ये अच्छा लग रहा है भाई। पेपर हैपनिंग गाइस, पुलिस वाला स्टैंडिंग गाइस। मोटी गुट्टी का कोई नया मॉडल ना आ रहा है। ये तेरे खुंडे खुंडे जी समरे का अरे वे लाइन ना ले रहा ओके यो नहीं दे। अरे भाई रख जाने ट्रैक्टर पैक्टर के मत खा जान वो अरे यो तो कर लेना राइस की यो राठी तेरे में है यो कर लो बच्चे यो ना वो कर लो यो। इन दोनों में तो एक सब में नीचे ये यो ना कटवा यो कटवा मोटा ठीक है यो सब में नीचे वाला मोटा ठीक है ना यो नहीं इन दोनों ये दोनों काट दे इनमें देखेंगे ये शायद है दिखा तू तो नीचे तो ये रहा पड़ला पानी थोड़ा बात कर लो पानी है। हां कौन सा ओके यो हां ये थोड़ा ये फुल है छोटा बड़ा भी है यो ना सेम ही है लग है देख ये ऊंचा या नीचा लगा तो साइज से कंपनी अपना का नहीं देखेगा ऑस्ट्रेलिया तो उनका तो वो लग रहा है बड़ा तो ऊपर लग गया लो भाई 2000 का चुनना लग गया मुन्ना चल लेगा टायर में हवा काटी है चल मेरे भाई आ जाओ इमरजेंसी में यो काम है हटाइए रहा पीछे वो ना भाई नो ये होगा तुमने तो बढ़िया वीडियो बनावा मैं शुरू तेरी वीडियो बना लिया तेरे को भी पाकिस्तान भेज रहा है मिस्त्री का काम करिए जाके कैसे भेजेगा थोड़े टाइम फिट करिए वो नहीं है पाकिस्तान का इमरान खान प्रधानमंत्री है ना उठेगा वो तेरे को बुलाएगा करने शुरू को भेजा जाए शुरू मिस्त्री है खास हरियाणा का तो मिस्त्री सब कुछ था छावड़ा का तभी 17 चाबी थी 17 की बतेरा ये था क्या अरे ना टक्कर ना लग गया इतना इतना गया भाई इतना
खेत में आए थे भाई, अभी लुक दिखाता हूँ आपको मैं। देखो भाई ओके है ना भाई, आडवे बस नए डिज़ाइन तो मिलते नहीं भाई। भी इतना टायर ठीक है, बतेरा हो जाए वो भी। साइड में आगरी पर जा स्पेस देखो भाई एक बार आप, एक डोरी बस रिस्क अंत, एक डोरी भी ना लिगड़ा भाई, डोरी भी ना लिगड़ा आड़ जाता है। तो कल भाई काउल बैटरी अगला मरगाड़ लाइट लूट देखेंगे, तो बाकी आपको दिखाएंगे शाम को। यही देख तो यो वो है भाई 190 17 का, बस थोड़ा चेंज है इसमें, दिखाएंगे अगर आ जाएगा दूसरा टायर भी। तो भाई अपनी सुबह हो गई है गाड़ी के साथ, तो अभी चलते हैं एक बार। पापा बाइक लेके जा रहे तो पापा को दे देंगे बाइक, हम नहीं पापा से ले लेंगे बाइक, पापा को दे देंगे गाड़ी। प्लॉट में जा रहा है तो फिर बाइक लेके चल पड़ेंगे, पापा को गाड़ी दे देंगे, बाइक का मरगाड़ और का लगवा लाएंगे। अभी मेरे ख्याल से वहीं पे है, तो चलते हैं अभी। हाँ तो भाई पापा भी घर पे आने ला रहे थे, तो रास्ते में मिल गए थे, बाइक ले ली और गाड़ी के करीब चल पड़े, बाइक लेगा करवाएंगे काम। ये हमारा गाँव, ये हमारे गाँव की गलिया, तो ये गली में से चलते चलते ये हमारा घर आ गया। वही गाँव में आ गया, सवारी भर रहा बाइक पापा। ये भाई रवि की बेस्ट फ्रेंड है, दो थैंक यू उसमें ला गया। रवि की बेस्ट फ्रेंड है तो भाई नहीं अकेला नहीं छोड़ सकता, बोला नहीं घर पे लेके आऊँगा। तो तुम्हारे लगी भाई इसकी बाइक दिखता है, दिखता होगा की बेस्ट फ्रेंड रविन का साथ नहीं छोड़ता भाई के, अब कह लेता बाइक कट कट यार रवि आड़ी एक अपना पुराना टायर इन्हें सोचा भाई आग लगवा दिया है, तो ये कैसा लगेगा आगे देखियो भाई। ओके लगेगा, भारी भारी देखेंगे आगे तो लगवा देंगे, जहाँ तक आना चाहिए। ये गोबर ना भाई, कदे गोबर सोचो ये है पंचर, ये लगवा देंगे आगे। नू लगा चलेगी, 100 किलो हो जाएगी भाई। देखियो पीछे भी मोटा टायर हो जाएगा, अगर वो आगे आ गया तो वो भी पूरी हैवी हो जाएगी, हैवी ड्यूटी टायर। वाओ एवरेज की बैंड बढ़ जाएगी कथी एवरेज तो भी ना देती पर ओके एवरेज देगी, फिर यार काट देगी इसी भाई। 15-20 की तो देनी चाहिए, ये भी 30 की दे दे, जब 20 की तो देनी चाहिए। हाँ ते चल फिर चेक करेंगे। तो भाई ले लिया टायर, पूछे लिए इधर गलवाओगे, पूछेंगे कल लगा ना करना है। नुवे गाल के देखियो टायर ये नट खोल ले, तू छोटा ना तू कर लेने दे पहला। जो भी काट दे करता क्या था 3 तो भाई टायर गलवा दिया। एक चाला सीमेंट की दुकान पर पीछे काउल गलवाओगे, बाकी मेरे गाड़ी था नहीं भैया, क्या उड़ेगा टायर था देंगे बस आज कमाई करेंगे, फिर काल देखेंगे जो नया होगा आपका दिखाओगे। तो भाई पहुँच गया दुकान पर, काम कुछ नहीं हो दिया। टालिया अंडा को पानी पिवा को कच कराया, काम करके राजी नहीं गती, आराम दाड़ा पानी पीते रहे। काउल 2 घंटे हो लिया हम ना भाई आड़ा बैठे, ईब करवाए काउल चैन टाइट, नीचे छिट्टे ला गए, इंजन गड़का सारा, सिलेंसर भी गड़का नीचे नहीं करवा ले इसका एवरेज सेट करा दिया। लो भाई खुल गया, या पाती लगा देंगे नीचे। अरे पूरी था हुए ना छिट्टे ना लागेंगे नीचे, देखो किसी और या खाजली कुटिया
लो भाई इंदौर ले लेते हैं नहीं, हर बार नु पाड़ के दे दे तुम भी जब तो एक्शन देखो कजेरी ये नहीं पाड़ के देंगे। तो भाई काउल लागा चैन टाइट करवा लिया, ये जगह ना बनवाना पड़ेगा, ये ना लेगा ये सही यार, काल लाइट का करवाएंगे, ये सही सिस्टम नहीं लेगा यारेगा, बेकार लेगा आ रहा है देख समझ आज से देख कुक कर ही बनवानी पड़ेगी यार की पत्ती। पर इस दोस्त ने एक नंबर का काम कर दिया, पर नो दोस्त ने तो भी तो देखो भाई भाई कैडी लुक हो रही है भाई, कितनी कैडी लग रही है यार, देख ना सोम हो रही है, सिस्टम पाड़ देंगे मैं तेरा लगा तो ओके भाई। ये भाई भाई बस करा भाई, उड़े नहीं चलवाना था वो पाया ही नहीं, सो सैड। इमर गार्ड भी नहीं लग गए, वो लग गया तो थोड़े बहुत दिन में बदलवा देंगे जब जी करेगा। आपको बाकी लुक सामने दिखाऊंगे बढ़िया तरीके। तो भाई गर्मी हो रही है, बैठ के रूट्स की सर्विस करवाई थी भाई, ये देखो टेप पार्ट की 1 2 बहुत हूँ मैं 9 9 3 4 बहुत हूँ मैं 9 9 6 और लगवाऊंगी मैं भाई। बैटरी और बड़ी थी और बैटरी चाहिए, देखेंगे भाई। मैं विचार हो रहा था, सोच रहा हूँ लगवाने की काल या परसों ओके काम करा देंगे का, काल या परसों ये भी होगी पूरा काम तो होगा काल परसों में। लेमिनेशन सारे स्टिकर पिटिकर लाइट लुइट ओके मॉडल बनूँ टेंशन नहीं। तो वही मिलते हैं शाम को, मंडी में आए थे, लोग चेक कराते हैं 1 मिनट काड़ा ओके, ये लोग चेक कराते हैं भाई। भाई देखो लुक आपने देख ली, बाकी दोबारा दिखा दी। देखो आगे था भाई, है तो भाई ये जो पुराना टायर पर लुक ओके लग गए बिल्कुल नहीं तो भाई गाड़ी लुक। और पीछे आपने देखे लिया नया टायर गलवा दिया हमने, तो काउल भी डलवा दी। बाद में मेरा लग गया भाई, या भी टूट रही है तो इसने भी गलवाएंगे काल, इसने भी डलवा देंगे। और बाकी ये लाइट लूइट सब कुछ पड़वा देंगे जो एक्स्ट्रा है में, ओके सिस्टम हो जाएगा। बाकी आज की वीडियो में इतना ही, कल आप देखना दोबारा से हमारी न्यू मॉडिफिकेशन स्टिकर विटिकर सब कुछ चेंज।